हे गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैंने दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का एग्ज़ाम दिया था, जो कि मेरा क्लियर हो गया था। 120 में से 96 मार्क्स आए थे। जिसके बाद मैं टायर 2 जो था उसका टाइपिंग टेस्ट का था। उसके लिए मैं फिर टाइपिंग टेस्ट देने गया था। जैसे कि आपने देखा होगा, रिजल्ट ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन हेल्ड फॉर द पोस्ट नाउ बीन डिक्लेयर्ड, ठीक है। उसके बाद फिर उन्होंने कहा कि हमने आपका जो आंसर शीट है ना, वो आपको भेज दी है रजिस्टर्ड ईमेल आईडी को, वो आप चेक कर लेना टाइपिंग टेस्ट की, ठीक है। असिस्टेंट टाइपिंग टेस्ट की जो थी, यहाँ भी उन्होंने दे रखा है कि लिंक फॉर रेफरिंग टाइपिंग टेस्ट हैज़ बीन सेंड टू योर ईमेल आईडी। चलो अब ईमेल आईडी पे चलते हैं। ईमेल आईडी में उन्होंने कुछ भेजा है तो वो देख लेते हैं। ईमेल आईडी जब मैंने खोली तो यहाँ पे नो रिप्लाई डीडीसी आया हुआ था, इंपॉर्टेंट मेल। तो जब मैंने यहाँ पे देखा तो इन्होंने कहा है कि दिस इज इन रेफरेंस टू द कंप्यूटर बेस्ड स्किल टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट ऑन 21 जनवरी 2020 को एग्जाम मेरा हेल्ड हुआ था। तो उन्होंने कहा ये लिंक है, इससे आप देख सकते हैं, और या तो फिर इस लिंक पे आप लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। डायरेक्ट लिंक दे रखा है, ठीक है। चलो हम डायरेक्ट लिंक खोल के देखते हैं कि हमें कहाँ पे जाता है। तो जब गाइस इसका डायरेक्ट लिंक खोला गया तो इसमें जो है इसमें दिखा रहा है कि ये जो टाइपिंग टेस्ट का जो आपका वो है दिल्ली डिस्ट्रिक्ट कोड, ये मेरा नाम है और ये मेरा सेंटर वेंटर है, ये सब डिटेल विटेल है, ठीक है गाइज। उसके बाद जो है फिर यहाँ पे जो वो दिखाया गया है कि मैंने कितने वर्ड टाइप किए हैं, कितने करेक्टर, कितने वो है ना। तो गाइज ये तो मॉक टेस्ट था जिसको मैंने टाइप ही नहीं किया था पूरा, ठीक है। तो 87 वर्ड्स टाइप किए हैं, इनकरेक्ट वर्ड 5 है इसमें। 18.4 इसकी आई है ग्रॉस स्पीड, और नेट 17.4। मॉक टेस्ट था, एक्यूरेसी 94.57 है। मैंने किया नहीं था मॉक टेस्ट में, उंगली की थकानी। उसके बाद जो है फाइनल टेस्ट जो होगा उसमें अपनी टाइपिंग स्पीड करेंगे। स्पीड इसमें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ना, मॉक टेस्ट ही था। सिस्टम चेक करने मिलता है कीबोर्ड चेक करने के लिए। तो गाइज जब भी मॉक टेस्ट दिया जाए तो कीबोर्ड वो चेक कर लिया करिए आप, ठीक है। तो उसके बाद ये था, ये सब मॉक टेस्ट था। यहाँ पे लिखा हुआ है इंग्लिश मॉक टेस्ट टाइपिंग टेस्ट, ठीक है। तो उसके बाद जो है फिर यहाँ नीचे ये पूरा मैंने टाइप किया है, इतना टाइप किया है। उसके बाद फिर मैंने कहा उंगली क्या थकानी, थक जाएंगे तो फिर मेन टेस्ट जो है उसमें ना होगा। तो इसलिए एक दो गलतियाँ भी की मैंने, तो फिर कोई फ़र्क नहीं पड़ता इसका। तो उसके बाद जो फिर मेन मॉक टेस्ट जो स्टार्ट था उसके स्पीड यहाँ पे दे रखी है। तो गाइज जैसा कि आप देख रहे होंगे, करेक्ट वर्ड मैंने टाइप किए 325, ठीक है। और जो इनकरेक्ट वर्ड टाइप किए मैंने यहाँ पे वो 3 किए हैं, ठीक है। और टाइपिंग जो यहाँ मेरी स्पीड आई है, ग्रॉस आई है 32.8, ठीक है। ये ग्रॉस स्पीड आई है। और जो नेट स्पीड आई है, मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ आपको। जो मेरी ग्रॉस स्पीड आई है वो 32.8 आई है, और जो नेट वर्ड पर मिनट स्पीड आई है वो 32.5 आई है। एरर काउंट 0 कर दिए हैं इसने, मतलब सारे सही है मेरे। उसके बाद जो है बैक स्पेस 104 बार यूज़ किया गया, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा बैक स्पेस यूज़ किया था। बहुत ईजी टाइपिंग थी। इसका मैं अपना टाइपिंग एक्सपीरियंस आपको एक अलग वीडियो में शेयर कर दूंगा। टाइम जो लिया गया वो 600 मिनट का था, मतलब यानी 10 मिनट की टाइपिंग टेस्ट थी, उतने में 32.5 की मेरी टाइपिंग स्पीड आई है। तो गाइस अगर आपका टाइपिंग टेस्ट होने वाला है ना, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। खैर अलग अलग जगह पर अलग अलग टाइपिंग टेस्ट होते हैं, तो मैं उसके बारे में आपको बता दूंगा पूरा डिटेल में। तो लेकिन आप ये देख लीजिए पहले, ये पैराग्राफ था एक सेकंड मोस्ट पावरफुल ऑर्गन, ये सब, ठीक है। इसको टाइप करना था 10 मिनट के अंदर। तो पूरा तो मैंने टाइप नहीं कर पाया, टाइम ही नहीं मिला था इतना, ठीक है। तो मेरी स्पीड भी थोड़ी कम थी, लेकिन 32.8 32.5 स्पीड आई है नेट जो आई है, मतलब एरर काट कर। तो जो सेकंड ये सब मेरी जो है इसमें बैक स्पेस यूज़ कर सकते थे। तो ये सब देखिए ग्रीन ग्रीन जो है ये मेरा सही है, मतलब ये तो मैंने सही टाइप किया, बिल्कुल सही टाइप करता चला गया मैं। इसमें कई बार गलती भी की थी, जिसको मैंने बैक स्पेस से सही भी कर लिया है। तो उसके बाद जब आप देखते चलेंगे इसमें कुछ भी आपको गलती नहीं मिलेगी, लेकिन लास्ट में जब एंड टाइम मोर हो रहा था ना, फिर तो मैंने उल्टा सीधा किया। मैंने कहा चलो जल्दी जल्दी कंप्लीट करो, तो ये 3-4 वर्ड लास्ट में मैंने गलत कर दिए। और गलती इसलिए भी नहीं आई क्योंकि ना इसमें बैक स्पेस अलाउड था, मतलब बैक स्पेस करके आप सही कर सकते थे अगर कोई। और इसमें सबसे बड़ी आसान बात थी कि जो एक चीज़ गलत हो रही थी वो रेड हो जा रही थी, तो ये भी एडवांटेज थी। बाकी अगर आप कुछ जगहों पे टाइपिंग टेस्ट देने जाएंगे तो वहाँ पे आपको पेपर पकड़ा दिया जाएगा, और पेपर से देख देख के टाइप करना, तो उसमें गलतियाँ ज़्यादा हो जाती हैं। और कुछ जगहों पे बैक स्पेस भी अलाउड नहीं होता, तो ये सब चीज़ें रहती हैं। लेकिन यहाँ थोड़ा ईजी थी टाइपिंग टेस्ट, तब भी मेरी स्पीड नहीं आई। तो इसलिए आप पहले से टाइपिंग टेस्ट करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए टाइपिंग मास्टर वगैरह पे, ठीक है। और आपको कोई भी डाउट है नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप कर दीजिएगा। अभी दिल्ली हाई कोर्ट का भी टाइपिंग टेस्ट होगा, तो आप उसके लिए तैयार रहिए, ठीक है। एग्जाम होगा तो सबके लिए आप तैयार रहिए। और आपके कोर्ट से रिलेटेड अगर आप जॉब के अपडेट्स चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आप वीडियोस लाइक नहीं करते तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा, ठीक है। और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और घंटे का बटन दबा दीजिएगा। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।